भाई कभी कभी आपके एक ईयरबड्स में आवाज आती है और दूसरे में बिल्कुल सन्नाटा। तो चलो इसका सोल्यूशन बताता हूँ। दूसरे वीडियो को सेव कर लो और ना भूल जाओगे। तो इसके लिए अपने फोन की सेटिंग में जाओ और सर्च करो एसेसिबिलिटी और इस पे टैप करके यहाँ हियरिंग पे क्लिक करो। अगर ऑडियो बैलेंस लेफ्ट राइट हो गया है तो इसे बीच में सेट कर दो। इसके बाद आपका ईयरबड्स बिल्कुल नए जैसा हो जाएगा। तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना या ना करना है तुम डिसाइड करो, लेकिन वीडियो को सेव करके पेज को फॉलो याद से कर लेना, वरना कुछ भी बोले तो खोजते फिरोगे।